बहुत दिनों से बारिश नहीं होने की वजह से खेत में एक छोटे आम के पौधे की पत्तियां सूखने लगती हैं। तभी आसमान से एक बड़ी चिड़िया आती है और अपने पंखों से पौधे को छांव देती है। फिर वो नदी से पानी लाकर पौधे को पिलाती है। धीरे धीरे पौधा हरा भरा हो जाता है और बड़ा पेड़ बनकर मीठे आम देने लगता है। चिड़िया खुशी से आम खा रही होती है कि अचानक तेज आंधी आती है और पेड़ गिर जाता है। चिड़िया पेड़ को बचाने की कोशिश करती है लेकिन सफल नहीं होती। पेड़ टूटकर जमीन पर बिखर जाता है। लेकिन कुछ समय बाद उसी पेड़ की जड़ों से एक नया पौधा निकल आता है। पेड़ फिर से बड़ा होता है, पर चिड़िया उदास रहती है क्योंकि किसी ने उसके इस संघर्ष को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।